चिनाब ब्रिज, भारत का इंजीनियरिंग चमत्कार। क्या आप जानते हैं कि भारत में एक ऐसा रेलवे पुल है जो एफिल टावर से भी ऊंचा है? ये है चिनाब ब्रिज, जो 359 मीटर की ऊंचाई पर चिनाब नदी के ऊपर बना है। ये दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज है और जम्मू कश्मीर के दुर्गम पहाड़ों को पार करने के लिए बनाया गया है। इसकी खास बात, ये भूकंप, तेज हवाओं और कड़ाके की सर्दी को झेलने में सक्षम है। ये पुल सिर्फ रेलवे का हिस्सा नहीं, बल्कि भारत की कनेक्टिविटी और सामरिक शक्ति को भी दर्शाता है। जब ट्रेन इस पुल से गुजरेगी तो यात्रियों को हवा में तैरती हुई रेलगाड़ी का एहसास होगा। क्या आप इस शानदार ब्रिज से सफर करना